अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब। आई होप बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत मज़े में होंगे। तो आज आई हूँ मैं एक नई डिश, बहुत ही ज़बरदस्त, बहुत ही लजीज और बहुत आसान तरीके से बनने वाली पोट कलेजी। शक्ल देखें इसकी कितनी मज़े की लग रही है और ये खाने में भी इतनी ही टेस्टी बनती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। सबसे पहले मैंने कलेजी, पोट और मेरे पास चिकन के पीसेस हैं और दिल है, इन सबको मैंने अच्छे से छोटे-छोटे कट करके पहले इसको अच्छे से वॉश किया और 1 टेबलस्पून जो है वो मैंने सिरका लगा के इसको 2 से 3 मिनट के लिए रखा। ये देखिए मैंने सबको छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लिया है, फिर इसको वॉश कर लिया। फिर अब एक पैन में मैंने लिया है कुकिंग ऑयल, इसमें मैं शामिल करूँगी ये सब चीज़ें और इसमें मैं नमक जो है वो शामिल करके आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक जो है वो डालिएगा। उसको मैं अच्छे से कर लूँगी फ्राई। इसको आपने इतना अच्छे से फ्राई करना है कि इसका जो कच्चापन है वो ख़त्म हो जाए और इसकी खुशबू जो है वो बहुत ज़बरदस्त हो। ये देखिए इसका कलर चेंज हो रहा है लेकिन ये अच्छे से फ्राई नहीं हुए। ये देखें इतने ज़बरदस्त तरीके से ये फ्राई हो रहे हैं। आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, यकीन करें ये बहुत मज़े से खाते हैं सब, क्योंकि ये बहुत ही मज़े से बनती हैं। उसको ये देखें मैं निकाल लूँगी, स्ट्रेनर की मदद से मैंने इसको निकाल लिया ताकि घी जो है वो सारा अलग हो जाए। इसी घी में मैं जो है वो बाकी मसाला तैयार करूँगी। देखिए ये मैंने लहसुन और प्याज जो है वो मैंने उसको गला लिया था एक पैन में अलग से। आप चाहें तो इसका पेस्ट बना के भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब मैं इसको अच्छे से इसमें गोल्डन कर लूँगी, अच्छे से फ्राई कर लूँगी। ये देखिए कितने ज़बरदस्त तरीके से ये फ्राई हो चुका है और इसमें मैं शामिल करूँगी अपनी बाकी चीज़ें जो कि मैंने पहले से फ्राई करके रखी हुई थी। इसको अच्छे से मिक्स करूँगी। 2 से 3 मिनट तकरीबन मैं इसको इसके साथ मज़ीद फ्राई करूँगी। इसके साथ ही मेरे पास हैं 2 अदर कटे हुए टमाटर और अदरक और हरी मिर्च, इन सबको मैंने कट कर लिया था और बारीक बारीक चॉप किया है। इसमें शामिल किया है। साथ में जाएगी सुरख मिर्च, साथ में ही मैं इसमें शामिल कर दूँगी हल्दी। नमक का इस्तेमाल मैं अभी नहीं करूँगी क्योंकि मैंने स्टार्टिंग में नमक जो है वो शामिल कर लिया है। एंड पे मैं नमक चेक करूँगी, अगर मुझे कम या ज़्यादा लगा तो मैं इसमें उस हिसाब से नमक का इस्तेमाल करूँगी। ये देखिए अच्छे से इसको मिक्स करना है। 2 से 3 मिनट के लिए आपने इसको ढक देना है। फिर इसमें शामिल करना है दही। जो मुझे तो बाज़ार का दही मिला है, घर का दही जो है वो नहीं मिला। ये देखिए कितना ही पतला सा है। आप घर का दही इस्तेमाल करें। ये देखिए इसको इसमें शामिल करके आपने इसको ढक देना है तकरीबन 10 से 15 मिनट के लिए। ये देखिए ज़बरदस्त लुक के साथ आज की जो ये डिश है वो तैयार है। मुझे ज़रूर फीडबैक दीजिएगा। बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूला करें। चैनल को सब्सक्राइब किया करें। इसको मैं दम दे दूँगी। हरी मिर्च का इस्तेमाल किया मैंने इसमें, ये जाएगा ज़ीरा और खुश्क धनिया पाउडर और इसको मैं दम दे दूँगी। उसके बाद ये मेरी आज की जो रेसिपी है वो तैयार है। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। मुझे फीडबैक ज़रूर दीजिएगा और अपनी दुआओं में भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।